हेलो गुड मॉर्निंग। आप देख सकते हैं कि अभी अभी इसने आधे घंटे पहले 15 मिनट पहले बच्चा दिया है। और इसका जो बकरा है, इसके बकरे को जन्म दिया है, वो लगातार कोशिश कर रहा है खड़े होने की, साथ साथ फीडिंग करने की खुद कोशिश कर रहा है। ये आप देख सकते हैं। देखिए देखिए कैसे वो लगातार कोशिश कर रहा है और दूध ढूंढ रहा है, और वो फीडिंग करके ही मानेगा। बकरा है, बहुत स्वस्थ है, बहुत तंदुरुस्त है। तकरीबन ये 4 किलो के आसपास का बच्चा है। देख सकते हैं आप, ये हमारे फार्म पर 3 नंबर बकरी का बच्चा है।